इसमें बदतमीजी करेंगे आगे अधिकारी। ये अपना दिमाग ठीक कर ले, नहीं तो 22 तारीख में इनकी खाल में भूस भर दिया जाएगा। भाई आज का मेन मकसद है यहाँ बुढ़ाना तहसील के भ्रष्ट अधिकारियों की बुद्धि ठीक करने का, और ये सब चीज यहाँ के एसडीएम और तहसीलदार के ऊपर हो रहा है। अधिकारी इतने तेज हो रहे हैं, वीडियो बनाने का नंबर ना आने देते, सबने एक दो रख रखा, पीछे ले जाके पैसा लेने का काम करे। नमस्कार दोस्तों, आज बुढ़ाना में भारतीय किसान यूनियन के द्वारा एक पंचायत का आयोजन किया, जिसमें उन्होंने अपने समस्याओं और मुद्दों को प्रमुखता से रखा और 22 तारीख को पंचायत का ऐलान कर यहाँ सुनिए क्या रखी मांग। भाई ये तो मैं क्या कहूँ, भ्रष्टाचार और फुलाने डिगडे में तो जो भी कुछ है जहाँ लो सहन हो कर रहे करेंगे भी। ये बात तो आतंक उतार दिया अधिकारियों ने, इनके ऑफिसों में बढ़ तो हमें भी डर लगा मानने तो आश्चर्य है। मतलब जिसा बताया उन्होंने कह रहे यूनियन वालों को भी, पर ज्यादा खतरनाक आ गया भाई। जैसा बुढ़े ठेरे को अपने साथ लेकर आ जाए दिखा लगे, मगर इज्जत तरेंगे इसकी भी तारे भाई। सरकार की चलेगी, सरकार की चल पा रही है, हम कद बने कर रहे हमारी चलेगी कद। ये तो दिखाना ही तो चले जो करीब चलावेंगे हम 22 तारीख में। जब भी हमें से मौका दिखा लगे, मगर ऐसा दिमाग खराब हो लिया अधिकारी का, ठीक कर ले हम, ऐसी कोई बात नहीं चलेगी हमारी, हमें भरोसा हमारी नहीं चलेगी और किसकी चलेगी। तेरे वाली बात बिल्कुल ठीक है यार, पर इनकी गलत फहमी अधिकारियों की भी, इन्होंने लग रहा ना थारी चलेगी। मतलब हम काम धंधा भी देख लेंगे कम बत्ती को, और भी सारी चीज देख लेंगे, 2 रुपये दिल्ली भी दे लेंगे, पर भाई मान सम्मान के लिए हम बिल्कुल भी समझौता नहीं करने का, चाहे हमें ईट फाड़ कर ले जानी पड़ी उस तहसील की। पर ये भी नहीं बताने के, जब सांग जुड़ागा नहीं और वही बतावेंगे अधिकारी हमारी गलती होगी, हमने तो कर दिया, तो हम क्यों बतावे, हम नहीं बताने के भी। एक नहीं है, ढेर है, और रुपये देर लग रहे और काम नहीं कर रहे। और जो बुढ़े ठहरे आवे बिना 20 दिन हो गए, मान ला कोई सा आएगा कह लगा यहाँ ना बढ़ जाइए आज के बाद, और एक अधिकारी का जिम्मेदार का नुकड़ा कर लिया जो कुछ तेरे पे होगा यार, बड़ी बात होगी रे। ना उम्र का ना कहीं का कुछ भी नहीं है, बड़े छोटे का कुछ भी नहीं रहा। सरकार है, हम भी सम्मान करें, सारी बात है, पर बाकी ये जो अधिकारी बागी हो रहे हैं ना, ये इस सरकार को भी नहीं पता, हम फोड़ेंगे इनका नाथ, सब पता चल जाएगा। 22 तारीख साफ सुथरी कह रहे का तहसील में बाजार जरूर बढ़ने, सारे बाजार तहसील में आऊंगे, इनका पता लग जाएगा। जो कर मील में ले थे यहीं लाऊंगे, अलग कण हो रहा कुडब्बा, एक पानी धरण देते बाजार का भगदड़ मीसी कुडब्बी तहसीली, इसमें तहसील में ही भरेंगे। इसका कहीं नहीं गौशाला, कहीं गौशाला नहीं है गांव में, कहीं नहीं है, तो दिखे फिरे। तहसील है या खेत है? यहाँ तो तहसील है, तहसीली है। 22 तारीख में यही निर्णय होगा, सब कुछ यही निर्णय होगा। ज़्यादा बेरुख सी दिखा रहे, हमें कुछ काम हमारा कर नहीं रहे। जैसा भी वही है आवारा पशु का ही मुद्दा, तो इस मुद्दे में भी ऐसा है कि यहाँ तक पकड़वा दिया, आज हमें भी परेशान और आपको भी परेशान, ले जाकर अगले गांव में छोड़ दे। तो वो प्रधान जी ने, इन्होंने जो हमारे बुढ़ाना ब्लॉक अध्यक्ष थे, सही कहा, उनकी जो है काऊ सेंचुरी यही है, यहाँ से नहीं छोड़ने जाने के, फिर यहाँ हम ये आदमी भी रखेंगे भाई, वे यहीं मुंदेंगे भी काम। भाई ये तो इस गांव में तो छोड़ है, मेरे पे वीडियो में दिखा, तुम्हारे गांव में गाड़ी उतर गई परसों तरसों ही, और हड़काए से होके मठे कहाँ भुक्के के मूंद के ले आए उन्हें, पेटों के बक्कल नहीं छोड़ रहे। बता दो यार, सरकार बता दे उसे कहाँ लेके जा, फिर छोड़ना तो पड़ेगा उसे, और क्या करे उसका, नहीं बेच के ही कहाँ ले जाएंगे, बेच के जी कटान बंद है उसका, तो चलो वो तो सरकार की है, गौ माता की है बात, पर हम कहाँ ले जाए हमें तो बताओ ना। जितनी हमारे ये 2-2 4-4 बीघे आ रही, वह फसल मारी भाई, वो उसमें घास में ही रह जाएगी, हम भी भुक्के और सरकार भी भुक्की, तुम भी भुक्के। काऊ सेंचुरी में ले जाने का जो काम है वो यहाँ के प्रशासन का है, ठीक है। उसमें जो अभी माननीय उच्चतम न्यायालय का भी मामला है, और जो उत्तर प्रदेश सरकार है उसके भी अपने बयान आए कि सड़कों पे कोई भी आवारा पशु, चाहे वो गाय हो चाहे बिजार, वो नहीं घूमेगा। स्थिति यो है कि जो काऊ सेंचुरी बन रही ना, अब वो किसान का खेत बन रहा, और किसान के खेत में आवारा पशु, किसान बोकावे, फसल जमेगी, उजाड़ने का काम कर रहे हो। तो यहाँ का प्रशासन का रवैया है, जो सरकार की बात को भी नहीं मानना चाह रहा, बिल्कुल नकारे हो रहे, बिल्कुल कुछ करना नहीं चाह रहे। यही हाल ब्लॉक का है, यही हाल यहाँ की तहसील का है, बिजली घर का है, थानों का है। तो मामला है यहाँ का जो बुढ़ाना और जो शाहपुर ब्लॉक है, यहाँ का किसान और मजदूर जो है पूरा त्रस्त हो चुका है यहाँ के प्रशासनिक अधिकारियों से।
मुझे ऐसा लग रहा है कि माननीय योगी जी को भी इस बारे की जानकारी नहीं है। भ्रष्टाचार बिल्कुल खुला चल रहा है। एक लेखपाल भी एक साइन कर विरासत भी अगर दर्ज करनी पड़ेगी ना तो उस पे भी पैसे लेने का काम करें। कार अपने आंकड़ों में भ्रष्टाचार की बात कर रहे, जनता जनार्दन हो। आप ये देखो कितना जनता खड़ी, आप तहसील में जाओ, आप वहां से जो है हर आदमी से उसकी बाइट लो, आपको पता लग जाएगा। सरकार यो कहती है कि जब आप पैसे किसी को दे रहे हो तो उसकी वीडियो बनाओ। अधिकारी इतने तेज हो रहे हैं, वीडियो बनाने का नंबर ना आने देते, सबने एक दो रख रखा, पीछे ले जाकर पैसा लेने का काम करें। अधिकारी इतने सचेत हैं, पढ़ लिख का न पढ़ाई पढ़ा रखी, अपने आदमी रख रखे, इंगे तिंगे को ले लें पैसे तो वे। यहाँ की एसडीएम महोदय, तहसीलदार बदतमीजी करने का काम कर रही किसानों के साथ। एसडीएम महोदय अगर कोई काम लेकर जाएगा, पिछले 2 महीने पे ऑफिस में नहीं आती, अगर आती है तो वहाँ के किसान को और वहाँ के जिम्मेदार को धमकाने का काम करें यहाँ के एसडीएम महोदय। और तहसीलदार 15 दिन बीमार, 8 दिन ऑफिस नहीं बैठता, 8 दिन बतावे फील्ड में, फील्ड के नाम के पीछे लौटे, रुपए ले। अगर किसी से पैसे लेने दाखिल खारिज के नाम पे यहाँ के तहसीलदार ने 15-15, 50-50 हजार रुपए तहसील जो सही दाखिल खारिज है, अगर उनके पैसे ले रहे, पैसे लेने के बाद भी काम नहीं कर रहा, भ्रष्टाचार चरम सीमा पे है। और हमारे भी अनुज बालियान जी जिला महासचिव जी से टिकैत साहब से बातचीत होगी, 22 तारीख में इस तहसील की ईंट तईट भिड़ाने का काम करे जाएगा, इनकी बुद्धि ठीक करने का काम करे जाएगा अधिकारियों के। ऐसे मतलब यहाँ बदतमीजी और टिकैत साहब की गृह तहसील, इसमें बदतमीजी करेंगे आगे अधिकारी। ये अपना दिमाग ठीक कर ले, नहीं तो 22 तारीख में इनकी खाल में भूस भर दिया जाएगा। भाई आज का मेन मकसद है यहाँ बुढ़ाना तहसील के भ्रष्ट अधिकारियों की बुद्धि ठीक करने का। ये बदतमीजी करेंगे, पटवारी अगर किसी को कोई डोल नपवान जाएगा, अपने खेत नपवान जाएगा, अगर कहीं चक्रोड़ नपवान जाएगा तो ये 10-10 हजार रुपए लेने का काम यहाँ के भ्रष्ट अधिकारी कर रहे हैं। और ये सब चीज यहाँ के एसडीएम और तहसीलदार के स्पर हो रहा। पिछली साल बुढ़ाना अस्पताल में पोलियो होया था, पिछली साल 1.5 साल हो लिया, उन गाड़ी वालों का आज तक पैसा नहीं आया सरकारी अस्पताल में। तय सिर्फ जब भी वे पैसा मांगने जा 40 हजार रुपए है उन गाड़ी वालों के, जब भी पैसा मांगने जा जब भी कह दे ऊपर से बजट नहीं आया आज तक भी। 1.5 साल हो लिया, बताओ उनकी क्या खता गाड़ी वालों की, जिसने पोलियो की दवाई गाँव उतारी, आज तक पैसा नहीं मिला उन्हें। 1.5 साल हो लिया पूरा। बड़ा भ्रष्टाचार क्या होगा बताओ। 1.5 साल तक जिस गाड़ी वालों के पैसे नहीं आए, 40 हजार पोलियो के, पूरे भारत में पोलियो होया था, उनका पैसा नहीं आया। डॉक्टर बड़ा डॉक्टर नु कहता है, कहने लगा ऊपर से बजट नहीं आ रहा। बताओ तो फिर इसका बड़ा भ्रष्टाचार क्या होगा।